नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कफ सिरप के बारे में। कितने प्रकार के कफ सिरप होते हैं और कौन सी खांसी में कौन सा कफ सिरप दिया जाता है, इनका कंपोजिशन क्या है, इनका यूज क्या है और इनका साइड इफ़ेक्ट क्या है। पहले जानते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है। खांसी दो प्रकार की होती है, ड्राई खांसी और वेट खांसी, सूखी खांसी और बलगम खांसी। सूखी खांसी का जो कंपोजिशन होता है, सूखी खांसी का कंपोजिशन होता है डेक्सामेथासोन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनोमेल माइलिएट होता है। इसका जो कंपोजिशन होता है इसमें डीएक्स होता है, जैसे फेंसाड्रिल हो गया, कोरेक्स डीएक्स हो गया और बेनाड्रिल डी हो गया और आपका हो गया जेडेक्स, रेक्स कप डीएक्स। ये सब में डीएक्स होता है। डेक्सामेथासोन ये आपकी सूखी खांसी में दिया जाता है। अगर आपको सूखी खांसी आ रही हो और काफ़ी ज़्यादा खांसी आ रही हो, गले में खुजली भी हो रही है, तो उस समय आपको ये कफ सिरप काम करता है। अब अगर बात करते हैं, अगर गीली खांसी आ रही हो तो उस समय उस खांसी का जो कंपोजिशन क्या होता है, उस खांसी का जो कंपोजिशन होता है उसमें होता है टर्बुटालिन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंसिन मैलिएट। टर्बुटालिन सल्फेट ये आपकी बलगम वाली खांसी के लिए होता है। टर्बुटालिन क्या करता है, ये आपका जो कफ जमा हुआ है उसको निकालने का काम करता है। गुआफेंसिन भी आपका जो कफ होता है उसको तोड़ के निकालने का काम करता है। अगर इसके ब्रांड की बात करें तो ये आपका मिल जाएगा ब्रोजेडेक्स और ग्लिंटस बीएम, आस्थाकाइंड, ये आपका मिल जाएगा। अगर इसकी ब्रोजेडेक्स की अगर रेट की बात करें तो इसकी एमआरपी 156 रुपये। और अगर बेट कफ सिरप में एक और कफ सिरप होता है जिसका कंपोजिशन होता है लियो सल्बूटामोल, सल्फेट, एम्ब्रोक्सॉइल, हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंसिन। ये भी आपकी बेट वाली खांसी के लिए किया जाता है। अगर आपको खांसी आ रही हो, खांसी के साथ साथ कफ जम गया हो, तो उस समय ये आपको दिया जाता है बलगम को बाहर निकालने के लिए हो। जब कभी बहुत लोगों को सूखी खांसी आती है, जिसे बोलते हैं कुकुर खांसी, उस समय अगर उसको बहुत ज़्यादा खांसी आती है तो उस समय आपको ये जेडेक्स सिरप दिया जाता है सूखी खांसी के लिए। ये आपका क्या करता है, डेक्सामेथासोन, ये आपके जो कफ जो जम जाता है उसको बाहर निकालने का काम करता है और धीरे धीरे करके ये आपके बलगम को तोड़ तोड़ के बाहर निकाल देता है। अगर जेडेक्स की रेट की बात करें तो इसका जो एमआरपी है, इसकी एमआरपी है 158 रुपये। ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी इसको बनाती है। और अगर हम ब्रोजेडेक्स की बात करें बलगम वाली खांसी के लिए तो इसकी भी एमआरपी 156 रुपये है। ये भी डॉक्टर रेड्डी की कंपनी ही है। ये दोनों का बहुत अच्छा रिस्पांस है दोस्तों। अब अगर बात करें इनके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, अगर इनका कुछ साइड इफ़ेक्ट होता है तो उल्टी या तो सर में दर्द, बस यही कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।